सो गाइज हम आज आए हैं यहाँ पे एक नया स्मार्टफोन अनबॉक्स करने। दिस इज द न्यू पोको C55। ये है पोको का एक बजट स्मार्टफोन। सो पोको ने अभी इसे रिसेंटली लॉन्च किया इंडिया में और चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। इसके बॉक्स में क्या क्या है, लेट्स फाइंड आउट। सो ओपनिंग द बॉक्स नाउ। इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं नीचे। दिस इज द फोन. Of course, because most of the companies are going towards sustainability and less plastics, तो आप देख सकते हैं कि ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं. It's more or less paper. यहाँ पे एक सिम कार्ड टूल है, यहाँ पे आपके मैनुअल वगैरह कुछ पेपर्स है, and that is it. This is your adapter. It's a good thing that they are still giving adapters for smartphones. और ये बजट स्मार्टफोन है, so it's a good idea that you give all the cables and everything. So इसमें this is a normal type A to micro USB. Of course, like इसमें थोड़ा सा in my opinion, I think smartphone companies should actually try to get into more type C. I know it's a cost cutting measure, but everyone सबके लिए easy हो जाएगा to have a one standard charging port. And ये है आपका स्मार्टफोन. ये स्मार्टफोन का डिज़ाइन काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है. इसमें आपको आता है एक लेदर जैसा टेक्सचर डिज़ाइन. ऐसा लगता है कि इसमें सिलाई स्टिचेस मारे हुए हैं. सो इट्स अ यूनिक डिज़ाइन. जैसा आपको इस रेंज में आपको मिलना थोड़ा मुश्किल है. बाकी इसका आप देख ले तो इसमें ये कैमरा बम्प है इतना, एंड इसमें आपके 2 कैमरास मिल जाते हैं. एंड दिस इज़ अ फिंगरप्रिंट सेंसर. तो फिंगरप्रिंट सेंसर इज़ अ वेरी गुड आइडिया फॉर फ़ोन. आपको ज़्यादा देर तक इसको उंगली इस पर रखने की ज़रूरत नहीं है. एंड बाकी इसके फीचर्स एंड इसके सारे डिटेल्स जानने के लिए आप प्लीज़ लॉग ऑन टू गैजेट टाइम्स. प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. एंड इसका रिव्यू हम बहुत जल्द लेके आएंगे इस चैनल पे. कीप वॉचिंग.